लगता है मेरे सिराजी पिजन अंडे देने की मशीन बन चुकी है। हेलो गाइस, तो कैसे हैं आप लोग। आज जैसे ही मैं अपने छत पे आया तो मैंने सबसे पहले अपनी कबूतरों को दाना डाल दिया और फिर मैंने देखा मेरे सिराजी पिजन ने फिर से अंडे करा दिए थे। अभी जल्दी इसने 4 अंडे देकर 2 बच्चे निकाले थे और इसके बच्चे अभी खुद से खाना भी खाने नहीं लगे और इसने फिर से अंडे दे दिए। अंडे दिए है तो अच्छी बात है, लेकिन अगर ये अंडे के साथ अपने बच्चों को खाना नहीं खिलाएगी तो इसके बच्चों की जिम्मेदारी मुझको लेनी पड़ेगी। और गाइस, मेरे चुरकैर नर ने अभी तक पता नहीं क्यों अंडे ही नहीं कराए, सिर्फ ये नेस्टिंग किए जा रहा है और ये पता नहीं कहां से अपने घोंसले में मोर्टीन लाकर रख लिया है।